दिल टूटा तो एक आवाज़ आई, दिल टूटा तो एक आवाज़ आई, चीर के देखा तो कुछ चीज़ निकल आई। सोचा क्या होगा इस खाली दिल में, लहू से धोकर देखा तो तेरी तस्वीर निकल आई। गुलाब तो टूटकर बिखर जाता है, गुलाब तो टूटकर बिखर जाता है, पर खुशबू हवा में बेकरार रहती है। जाने वाले तो छोड़ के चले जाते हैं, पर एहसास तो दिलों में बेकरार रहते हैं। हर बात में आंसू बहाया नहीं करते, हर बात में आंसू बहाया नहीं करते, दिल की बात हर किसी को बताया नहीं करते। लोग मुट्ठी में नमक लेके घूमते हैं, दिल के जख्म हर किसी को दिखाया नहीं करते। कभी दूर जाके रोए कभी पास आके रोए, कभी दूर जाके रोए तो कभी पास आके रोए। हम रुलाने वाले को हम रुला के रोए, मरने को तो मरते सभी यारों, जो दुश्मन भी जनाजे पे आके रोए।